उन धीरे में सास के पूरा बिगड़वा दो तुम ओ नु करो ब्लॉग में करवा दियो हल्के में ले रहोगे पप्पू ओ पप्पू बताओ किलो पाई बात में बना दी मैंने लिया जो उस्ताद जा चलो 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 उठाओ ब्लॉग बढ़िया करके बनेगा अरे लेफ्ट तो उठाओगे पूरी ना चलो चलो लो लो बस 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 आज इधर को आ जाओ तो कुत्ता लगा रहे चलो जी चलो नीचे करो लिफ्ट हल्की सी चलो बस चलो सही है उठाओ थोड़ी सी उठाओ बस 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 चलो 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 अरे ले रोक के बोनट उठा बहुत मत ला मैं बैठूं यहाँ पे मुँह बता कौन सा गेयर में निकालना हो पकड़ रहे कैमरा पकड़ रहे चार मिनट तीसरे में सही है लो लग रहा हो काय की चलो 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 पटरी में तो डाल और उठेगा पटरी में तो डाल हाँ पटरी में तो डाल और उठेगा ना तो अरे उठेगा फिर भी अरे वो टूट जाएगी पटरी फिर क्या करोगे ट्रैक्टर तो ना उठेगा पटरी ऊपर लगी पटरी मैं नो करूंगा टूट जाएगी पटरी टूट जाएगी उठेगा तो ना ए नोई टूट जा मैं बैटरी के लिए हमारे ओरिजिनल पहले ऐसे लोई ना नोई टूट जा ध्यान है तो एक बार सर गुलजार दादा अरे दो टूट गई वही टूट गई दोबारा पर रोका है भले आदमी है और सीधे जामन चाह भाई मिनट का बना दो यार 10 मिनट के बने यार यहाँ मतलब सगरी काटनी पड़ेगी वो बनाई कहाँ है बारह उतार के दे दे न्यूज़ ऊपर दिए थे ऐसे मत किया होता आराम से निकल जाता रोड कहाँ रख दी जो उसका रोड कहाँ रख दी रोड पर अभी तू बहुत तगड़ी लाया हो ये मुझसे तो हुई गई यही मिली जी और ना मिली हमें यही मिली जा मैं कहा कि
बस होगा, अब तो ले जाऊंगा, बाहर तक ले जाऊंगा, बैठ जाऊंगा तो यहाँ लेकर जा रहा हूँ तो गाने चलाऊं तो तार खोल ले, तार खोल भैया मोटी वाली नहीं हो भैया, यहाँ बाजार मशीन लेकर नाम आया हूँ। अरे मोटी वाली नहीं मोटी वाली मोटी वाली तेरे यार ने रघुरी तेरे यार ने टोचन किंग कव तेरे यार ने रघुरी तेरे यार ने पर